क्या आपके घर में भी कोई खांसी का पेशेंट है जिसको सालों भर खांसी लगता है, हमेशा सूखी खांसी लगता है? अगर ऐसा है तो आप कहीं जाइए नहीं, ये वीडियो आपके लिए बनाया गया है। नमस्कार, मैं नागेंद्र कुमार, न्यूरोथेरेपिस्ट। आज के इस प्रोग्राम में हीलिंग विदाउट मेडिसिन में आप लोग का स्वागत है। देखिए, आज हम खांसी पर चर्चा करने वाले हैं। खांसी तो कई तरह का होता है। एक दमे वाली खांसी होता है, दमा टीबी वाला खांसी होता है, एक होता है बलगम वाली खांसी होता है, एक सूखी खांसी होता है। आज हम सूखी खांसी पर बात करने जा रहे हैं। सूखा खांसी में होता क्या है कि पेशेंट को ना सर्दी होता है, ना जुकाम होता है, ना बलगम आता है, लेकिन उसको सूखा खांसी हमेशा बना रहता है। इसका इलाज क्या है? अगर आपको हमेशा बलगम नहीं आ रहा है, खांसी हमेशा लेकिन बन रहा है, जब भी आपको पसीना हो जा रहा है, खांसी आने लग रहा है, जब भी थोड़ा सा ठंड का अनुभव हो रहा है, खांसी लग रहा है, तो इसको ठीक कैसे करेंगे? सबसे पहले सुबह सुबह आपको एक सीख पान लगवा कर लाना है और उस पान को एक सीख सादा मीठा पान लेना है, जर्दे वाली सादा मीठा पान लेना है। उस पान को चबा चबा के खाना है और पान के खाने के 15 मिनट के बाद हमारे न्यूरोथेरेपी में ट्रीटमेंट है। इस ट्रीटमेंट का नाम है 5 मेडुला, 15 मेडुला और 5 मेडुला। इसका पूरा 3 सीक्वेंस लेना है। तो जैसे ही आप पान खा लेंगे, पान खाने के 15 मिनट के बाद आपको देखिए 5 मेडुला कैसे लेते हैं और 15 मेडुला कैसे लेते हैं और 5 मेडुला फिर कैसे लेते हैं। इस सीक्वेंस को कैसे किया जाता है, आइए समझाते हैं आपको। इस तरह कोई भी टेलकम पाउडर ले लीजिए, घर पर आपका होगा, किसी भी कंपनी का हो। इस पाउडर लेकर और पहले अपने बाएं तरफ यहाँ से यहाँ तक लगाना है, कंधे तक, और दूसरी तरफ ये दाएं कान से यहाँ नीचे तक। आपको करना क्या है, अब इस तरह से 2 उंगली लीजिए या 1 उंगली लीजिए। 2 उंगली लेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। इस तरह से 5 मेडुला, यानी कि मेडुला सेटिंग पेयर में दिया जाता है। एक पेयर में 2 सेटिंग 2 बार दिया जाता है, तो 5 मतलब 10 बार। तो इस तरह से 10 बार देंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 10 इधर दिए और 10 इधर भी देंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। दोनों तरफ पाउडर लगा होगा। प्रेशर हल्का प्रेशर रहेगा, इतना प्रेशर ना हो कि रैशेस आ जाए, लेकिन प्रेशर हल्का रहेगा। तो 10 इधर दिए, 10 इधर दिए, फिर 5 मेडुला, फिर 15 मेडुला। 15 यानी कि 30 बार देना है आपको। फिर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13 14 15 16 17 18 19 20 21 23 24 25 26 27 28 29 30। और इधर भी 30 बार देना है। इस तरह 1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 12 13 14 16 17 18 19 20 21 22 23 25 26 27 28 29 30। 5 मेडुला दिए, फिर 15 मेडुला दे दिए, फिर 5 मेडुला देना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। फिर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। अब 1 मिनट के गैप देंगे और फिर ये तीनों सीक्वेंस को रिपीट करेंगे। 5 मेडुला, 30 मेडुला, 5 मेडुला, 1 मिनट के गैप, फिर 5 मेडुला, 30 मेडुला, 5 मेडुला, यानी कि 3 सीक्वेंस में देंगे। 3 सीक्वेंस चलेगा। 5 मेडुला, 30 मेडुला, 5 मेडुला का 3 सीक्वेंस इस तरह से दीजिए। देखिए आपकी खांसी में कितना बेटर फील करते हैं और कितनी जल्दी राहत आती है। आप इसको, अगर आपको खांसी है तो इसको आजमाइए और आप अपना फीडबैक हमें दे सकते हैं। अगर ये जानकारी आपको अच्छा लगा तो इसको आप शेयर कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक भी कर सकते हैं। धन्यवाद।